आज फिर हमने एक सैदी का कबूतर दीवार पे से ही पकड़ लिया। चलो मैं बताता हूँ आप लोगों को इस सैदी के कबूतर की पूरी कहानी। हर रोज की तरह घड़ी में 3 बजते हैं और हमारे कबूतर सारे खुल जाते हैं उड़ने के लिए। सभी कबूतर जाल से बाहर निकल गए थे और अब वक्त आ गया था सैदी के कबूतरों से लड़ाइया होने का। और फिर जब हमारे सारे कबूतर सैदी के कबूतरों से जाकर लड़ गए तो हमने उनको बहुत सारा दाना दिखाया ताकि सैदी का कबूतर हमारी छत पर बैठ जाए। काफी दाना डालने के बाद ये कबूतर फाइनली हमारी छत पर बैठ गया था और फिर अचानक कुछ ऐसा हुआ, हमारे सारे कबूतर डर गए और दीवार पर जाकर बैठ गए। अब बस एक ही रास्ता बचा था इसको दीवार पे से ही पकड़ने का और फाइनली हमारे अब्बू ने इसको पकड़ भी लिया। अब आप लोग बताओ मुझे कमेंट्स में कोई पकड़ सकता है इसे। दोस्तों मिलेंगे दोबारा ऐसी वीडियोस के साथ। हमारे चैनल परिंदे और पेट्स को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना।